السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. وقال الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. محترم برادران اسلام، عزیزوں، بزرگوں اور دوستوں، اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو ایمان والا بنایا ہے اور تمام ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے: انما المؤمنون اخوة. تمام ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے پوری ہوئی زمین میں، دنیا بھر میں سب سے زیادہ اہمیت جگہ کے اعتبار سے تین جگہوں کو عطا فرمائی ہیں. ایک مکہ المکرمہ، بیت اللہ شریف، مسجد حرام، اور نمبر دو مدینہ منورہ، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، اور تیسرے نمبر پر سرزمین شام. اور حدیث شریف میں یہ بات بھی موجود ہے کہ اسپیشل کسی مسجد کی زیارت کرنے کے لیے سفر کرنا درست نہیں. ڈائریکٹ یہ نیت کرنا کہ میں اس مسجد کو دیکھنے جا رہا ہوں، اس کی زیارت اور وزٹ کے لیے جا رہا ہوں، یہ صحیح نہیں ہے. تین مسجدوں کی زیارت کی اجازت ہے کہ اس کی نیت سے بھی جا سکتے ہیں. مسجد حرام، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسجد اقصا، ان تین مسجدوں کی نیت سے جانے کی گنجائش اور اجازت. اس وقت سرزمین فلسطین میں ہمارے مظلوم مسلمان بھائیوں اور امت وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ جو صورتحال چل رہی ہے، شاید ہی کوئی مسلمان بلکہ دنیا کا کوئی انسان ایسا ہوگا جو وہاں کے حالات سے واقف نہیں ہوگا. ایسے موقع پر ہمیں کیا کرنا چاہیے اور اس سرزمین سے ہمارا کیا رشتہ ہے، اس کی کیا عظمت اور اہمیت اور اس کا کیا تقدس ہے، آج کی اس مبارک مجلس میں اسی کی طرف توجہ دلانے کی یہ عاجز کوشش کرے گا. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ صحیح اور حق بات کہنے اور ہم سب کو عمل کے جذبے سے کہنے اور سننے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. ہمارے ٹوٹل تین حرم ہیں: ایک حرم مکی، ایک حرم مدینہ، اور ہمارا تیسرا حرم بیت المقدس ہے. حدیث شریف میں ملک شام کی بہت ساری فضیلت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو ملک شام تھا اس کا پھیلاؤ بڑا تھا. آج کی بھاشا میں ملک شام کو سیریا کہا جاتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لبنان، اردن جس کو آج جارڈن کہا جاتا ہے، لیبیا اور اسی طرح فلسطین، اسرائیل، یروشلم، یہ پورا ایریا سرزمین شام میں شمار ہوتا تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی
और कुरान मजीद की आयात में भी इस सरजमीन की बड़ी तारीफ की गई है। तो ये सरजमीन हमारे लिए बड़ी अजमत और अहमियत के हामिल है। इससे हमारा क़िबले अव्वल होने का रिश्ता जुड़ा हुआ है। एक मुसलमान इस जंग के, इस वॉर के तनाजुर में सिर्फ ये न समझे कि ये दो मुल्कों की जंग है, जैसे थोड़े जमाने पहले रूस और यूक्रेन की जंग हुई या हो रही है, या बास मरतबा दो मुल्कों की बाउंड्री और सरहदी प्रॉब्लम की वजह से कि भाई कश्मीर हमारा के तुम्हारा, लद्दाख हमारा के तुम्हारा, इस बुनियाद पर मुल्कों की जंग होती है। लेकिन ये जंग ईमान की निस्बत पर है और हमारा क़िबले अव्वल बैतुल मक़दिस मस्जिद अक्सा की निस्बत पर, तो इसके साथ हमारा ईमानी रिश्ता जुड़ा हुआ, इसलिए इसकी अजमत और अहमियत को हमें समझने की जरूरत है। इसी वजह से मस्जिद हराम में एक नमाज पढ़ने का सवाब 1,00,000 नमाज के बराबर है। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज पढ़ने का, एक नमाज पढ़ने का सवाब एक रिवायत के मुताबिक 50,000 नमाज के बराबर है, एक रिवायत के मुताबिक 1,000 नमाज के बराबर है। और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज पढ़ने का सवाब मस्जिद हराम से डबल है, यानी 2,00,000 नमाज पढ़ने का सवाब है। और दलील इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ये देते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई है मदीना के लिए कि या अल्लाह मदीना को मक्का से दोचन और डबल अता फरमा, तो वहां 1,00,000 सवाब है, लिहाजा यहाँ 2,00,000 सवाब। और मस्जिद अक्सा में एक नमाज पढ़ने का सवाब 500 नमाज के बराबर। इससे मालूम यह हुआ कि ये तीनों हमारे हरम है। एक मोमिन का मस्जिद अक्सा के साथ, बैतुल मुकद्दस के साथ एक ईमानी रिश्ता है। वो ईमानी रिश्ता कुरान और सुन्नत की रोशनी में भी साबित है। चुनांचे कुरान मजीद की जो आयत आपके सामने पढ़ी गई, अल्लाह तबारक व तआला 15वें पारे की पहली आयत में इरशाद फरमाते हैं, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु। पाक है वो अल्लाह की जात जो अपने महबूब बंदे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा ले गए। और आगे अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ी बारकना हौलहु, ये वो सरजमीन है, मस्जिद अक्सा की ये वो जमीन है जिसके इर्द गिर्द हर जगह हमने अपनी बरकतें उतारी। मालूम यह हुआ कि फलस्तीन और फलस्तीन ये अल्लाह की बरकत उतारी हुई जगह है। इसी तरह एक मकाम पर कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं मूसा अलैहिस्सलाम के वाकये के ज़ेल में, या कौम उदखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसा, ए कौम मुक़द्दस पाकीज़ा जमीन में, सरजमीन में दाखिल हो जाओ। और मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इस जगह पर पाकीज़ा सरजमीन से मुराद बैतुल मुक़द्दस है, सरजमीन शाम है, ये पूरा एरिया अर्ज़े मुक़द्दसा है। एक जगह पर अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يَسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا। यहां पर भी अल्लाह ताला ने जमीन की बरकत का जिक्र फरमाया है कि उस सरजमीन में हमने बरकत उतारी है। ये बरकत वाली जगह भी मुल्क शाम और सरजमीन फलस्तीन की जगह है। इसी तरह एक और मकाम पर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا। यहां पर भी जिस सरजमीन की बरकत का तस्किरा है वो सरजमीन शाम और फलस्तीन की सरजमीन है।
इसी तरह एक और मकाम पर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वली सुलेमान रीहा आसिफतन तजरी बिअम्रिही इलल अर्दी लती बारकना फीहा। इस आयत शरीफा में भी अल्लाह ताला ने एक पाक पवित्र सरजमीन का तस्किरा फरमाया और फरमाया कि उस जगह में हमने अपनी बरकतें उतारी है। तो ये भी वही जगह है जो बैतुल मुकद्दस सरजमीन शाम और फलस्तीन की जगह है। तो बेशुमार कुरान मजीद की ऐसी आयत है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने सरजमीन शाम और फलस्तीन की बरकतों का तस्किरा फरमाया। सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़े में भी इसका तस्किरा फरमाया, जैसे कि आयत पढ़ी गई, वली सुलेमान रीहा आसिफतन तजरी बिअम्रिही इलल अर्दी लती बारकना फीहा। एक जगह उसी वाक़े में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वजअलना बैनहुम वबैनल कुरा लती बारकना फीहा, बारकना फीहा कुरन ज़ाहिरा। यहाँ पर भी एक बस्ती का तस्किरा फरमाकर अल्लाह ताला फरमाते, उस बस्ती में हमने अपनी बरकतें उतारी। आपके सामने इतनी सारी आयतें पेश की गई, इन तमाम आयतों में जिस जमीन में अल्लाह अपनी बरकत उतारने का तस्किरा कर रहे हैं, जिस सरजमीन को अल्लाह ताला मुकद्दस सरजमीन फरमा रहे हैं, वो मुल्क शाम, फलस्तीन और पैलेस्टाइन की जमीन। इससे हम अंदाजा लगाएं कि इस सरजमीन में अल्लाह ने कितनी बरकतें उतारी है कि उसका तस्किरा अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमा रहे हैं। और इस सरजमीन की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगाएं कि ढेरों अंबिया की एक बड़ी तादाद सरजमीन शाम में पैदा हुई है, सरजमीन फलस्तीन में पैदा हुई है, ये मौलदुल अंबिया है। इसी तरह अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की एक बड़ी जमात सरजमीन फलस्तीन और मुल्क शाम में उनकी वफात और उनका विसाल हुआ है, तो वो मौलदुल नबी भी है और अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के दफन होने की भी जगह है। बल्कि एक हदीस पाक में ये बात मिलती है कि मैदान मक्षर की शुरुआत और मैदान मक्षर जो कायम होगा वो सरजमीन शाम और बैतुल मक़दिस में कायम होगा। इसी वजह से जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर मेराज का पहला स्टेशन मस्जिद हराम के बाद मस्जिद अक्सा के पहला स्टेशन इसी ने बनाया गया। और आप अलैहिस्सलाम की सफर हिजरत का आगाज उसी बाबरकत जगह से फिर आसमानों की तरफ हुआ, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा और फिर मस्जिद अक्सा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों का सफर कराया गया। और ये वही बैतुल मक़दिस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमालात में से, आपकी खूबियों में से एक खूबी है कि आप अलैहिस्सलाम इमामुल अंबिया है, नबियों के इमाम हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों के इमाम कैसे हैं? सफर मेराज के मौके पर मस्जिद अक्सा में बैतुल मुकद्दस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को नमाज पढ़ाई, उनकी इमामत फरमाई, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया है। तो आप अंदाजा लगाएं कि उस सरजमीन को अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के पैदा होने, उनके मजार और उनके विसाल की जगह बनाया, मैदान महशर की जगह बनाया और बहुत सारे अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वहां आबाद फरमाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर मेराज का पहला स्टेशन अल्लाह ताला ने बैतुल मुकद्दस ही को बनाया, मस्जिद अक्सा ही को बनाया। और उसी जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की इमामत भी फरमाई। नमाज उस वक्त तक अभी फर्ज नहीं हुई थी, तो राजी कौल के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम ने, चूंकि नमाज 50 नमाजें फिर होते होते वो 5 हुई, वो तो सफर मेराज पर ऊपर जाकर भी, अभी तो ऊपर जाने का सफर शुरू होने वाला था, तो अभी नमाज फर्ज नहीं हुई थी, इसलिए शुर्रा ये फरमाते हैं कि वो नफिल नमाज थी,
आप अलैहिस्सलाम ने गोया वहां नबियों की इमामत फरमाई। तो इससे भी हम उस सरजमीन के मुकद्दस होने का, बैतुल मुकद्दस के बाबरकत होने का और उससे हमारे ईमानी रिश्ता होने का अंदाजा लगा सकते हैं। अगर अल्लाह ना करे हरमैन शरीफैन में, मक्का मुकर्रमा में या मदीना मुनव्वरा में अगर कोई बात पेश आती है तो वहां के अहवाल जानने के लिए मुसलमान बेचैन रहता है और परेशान होता है कि अच्छा वहां ऐसा मसला हो गया, ये परेशानी हो गई, क्योंकि वहां से हमारा दिल जुड़ा हुआ है, वहां से हमारा ईमानी रिश्ता जुड़ा हुआ है, तो वहां की हर बात हमारे ईमान से जुड़ी हुई है। लेकिन जैसा कि ऊपर कहा गया कि हमारे तीन हरम हैं, तीसरा हरम बैतुल मुकद्दस और मस्जिद अक्सा है, लिहाजा इस तीसरे हरम होने का तकाजा ये है कि उस सरजमीन में भी हमारे मुसलमान भाइयों के साथ अगर कोई बात होती है तो मुसलमान को बेचैन और बेकरार हो जाना चाहिए। मस्जिद अक्सा की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगाएं कि सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अपनी जिंदगियों में नमाजें किस जगह पर पढ़ी, कौन सी सरजमीन में सहाबा नमाज पढ़ते थे। जाहिर है कि जहां 1 लाख का सवाब मिलता था, मस्जिद हराम बैतुल्ला शरीफ में नमाज पढ़ते थे, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां नमाज पढ़ते थे। लेकिन एक हदीस पाक में यह मजमून मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को ये इरशाद फरमाया, ये हुक्म दिया कि अगर तुमसे बन सके और हो सके तो मस्जिद अक्सा में जाकर नमाज पढ़ना। हालांकि वो मक्का में पढ़ रहे, मदीना शरीफ में पढ़ रहे, बड़ी सवाब की जगहों में पढ़ रहे, बैतुल मुकद्दस से ज्यादा सवाब मिलने वाली जगहों में नमाज पढ़ रहे, लेकिन ये चूंकि मुसलमानों का पहला क़िबला रह चुका था, इसलिए हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु को ये फरमाया कि अगर तुमसे हो सके तो बैतुल मुकद्दस में जाकर नमाज पढ़ना। लेकिन अगर ऐसा न हो सके तो हदीस शरीफ का खुलासा यह है कि अगर ऐसा न हो सके तो ऐ मेरे सहाबा ये काम करना कि बैतुल मुकद्दस मस्जिद के लिए और मस्जिद अक्सा के लिए आप जैतून का तेल वहां भेजना। आजकल जैसे माशाल्लाह मस्जिदों में ये लाइटिंग है, रोशनियां हैं, हमारे घरों में महल्ले में लाइटिंग है, पहले जमाने में ये निजाम तो था नहीं, चराग से रोशनी होती थी। तो सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु को आप अलैहिस्सलाम ने यह हिदायत फरमाई कि अगर ये न कर सको, मस्जिद अक्सा नमाज के लिए न पहुंच सको, तो कम से कम दर्जे में इतना करना कि जैतून का तेल मस्जिद अक्सा के चराग जलाने के लिए भेज देना ताकि तुम्हारा पैसा उस मुकद्दस मस्जिद में लग जाए। इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि मस्जिद अक्सा और फलस्तीन की क्या अहमियत है, उससे हमारा कितना ईमानी रिश्ता जुड़ा हुआ है। अच्छा, ये बात नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो फरमाई कि अगर ऐसा ना हो सके तो चिराग भेज देना, ये इस वजह से भी फरमाई कि उस दौर में उस सरजमीन पर नसारा लोगों का, क्रिश्चियन लोगों का कब्जा था, तो इस बात का इम्कान था कि आज के दौर की तरह उस दौर में भी सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को मस्जिद अक्सा नमाज के लिए जाने का परमिशन मिलना मुश्किल हो जाए या न मिल सके, तो इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बताई कि न जा सको तो तेल भेज देना ताकि तुम्हारा माल उस मस्जिद में लग जाए, तुम्हारे माल की रोशनी से वहां के मुसल्लियों को फायदा होगा। इससे हम उस सरजमीन, उस मस्जिद की अहमियत का अंदाजा लगाएं और उससे हमारा कितना ईमानी रिश्ता जुड़ा हुआ है इसको सोचें। इसी तरह एक और बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी मक्की जिंदगी में जो नमाज पढ़ी उस वक्त तक क़िबला बैतुल मुकद्दस ही था, पूरी मक्की जिंदगी में क़िबला बैतुल मुकद्दस ही था। लेकिन आपने देखा होगा
कि मस्जिद हराम में मताफ में उस मस्जिद में जब हम नमाज पढ़ते हैं तो चारों तरफ नमाज पढ़ते हैं, चूंकि क़िबले का डायरेक्शन बैतुल्लाह बिल्कुल सामने है, तो आप अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा में नमाज इस तरह पढ़ते थे, डायरेक्शन ऐसा होता था कि बैतुल्लाह और काबतुल्लाह भी सामने होता था और बैतुल मुकद्दस भी सामने हो जाता था, दोनों क़िबले सामने होते थे। लेकिन बहरहाल अभी तक क़िबला काबतुल्लाह और बैतुल्लाह नहीं बना था, बैतुल मुकद्दस ही हमारा क़िबला था। फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम हिजरत फरमाकर जब मदीना शरीफ तशरीफ ले आए तो 16 महीने तक या 17 महीने तक भी हमारा क़िबला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नमाज पढ़ी मदीना शरीफ में तशरीफ आवरी के बाद 16-17 महीने तक बैतुल मुकद्दस के डायरेक्शन ही में नमाज पढ़ी। और अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हरमैन शरीफैन की बार बार की मकबूल बाइज्जत बाअज़मत एहतराम वाली इश्क व मोहब्बत वाली हाजरी नसीब फरमाए। जो हजरात जा चुके हैं वो ये बात जानते हैं कि मस्जिद मदीना शरीफ में एक मस्जिद है, उस मस्जिद का नाम मस्जिद क़िबलतैन, दो क़िबले वाली मस्जिद है। उस मस्जिद में अगर आप जाते हैं तो एक मेहराब इधर को बना हुआ है और एक मेहराब उधर को बना हुआ है। नबी करीम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा रहे थे और नमाज ही के दौरान अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म आया फवल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम, यानी वो 16-17 महीने तक आप अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करके नमाज तो पढ़ी लेकिन सरकार के दिल की चाहत ये थी कि हमारा क़िबला बैतुल्लाह को बना दिया जाए, काबतुल्लाह को बना दिया जाए। और मेरे सरकार बार बार आसमान की तरफ देखते थे कि अल्लाह ताला मेरी इस चाहत को कबूल फरमा ले और क़िबला काबतुल्लाह और बैतुल्लाह को बना दे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया फलन वल्लियन्नका क़िबलतन तरज़ाहा, हम जानते हैं महबूब आपकी चाहत क्या है, आप ये चाहते हैं कि हमारा क़िबला बैतुल मुकद्दस से काबतुल्लाह को बना दिया जाए, आपकी हम ये चाहत आज पूरी कर रहे हैं। नमाज ही के दौरान ये हुक्म आया फवल्ली वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने आधी नमाज उस डायरेक्शन में पढ़ाई और आधी नमाज इस डायरेक्शन में पढ़ाई। नमाज ही के दौरान मदीना शरीफ की मदनी जिंदगी में 17 महीने के बाद क़िबला चेंज हुआ है, यानी हमारा क़िबला मदनी जिंदगी में भी बैतुल मुकद्दस रहा था। इन तमाम बातों से बस ये बात साबित करना है कि फलस्तीन सरजमीन बैतुल मुकद्दस और मस्जिद अक्सा से हमारा ईमानी रिश्ता जुड़ा हुआ है और उसके साथ साथ आज वहां के मजलूम मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है। इस जुल्म की रोशनी में मुसलमानों को बेफिक्र नहीं होना चाहिए, बेपरवाह नहीं होना चाहिए, ये ना हो कि इसमें दिल ही ना हो, पत्थर की सिल आ जाए, दुनिया के जिस कोने में जो होता रहे जिसके साथ होता रहे मुझे उसकी कोई परवाह नहीं, मैं इस इंतजार में हूँ कि जब आग मेरे घर में लगेगी तब मैं बेदार होऊंगा, जब मार मुझे पड़ेगी तब मैं अल्लाह से मांगूंगा। नहीं, हमने आयत में आपको बताया अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नमल मुमिनून इख्वा, तमाम ईमान वाले आपस में भाई भाई हैं। हदीस शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद आली का खुलासा अरबी जुमले में ये है कि अल मुस्लिमून कजसदिन वाहिद, दुनिया भर के तमाम मुसलमान एक पूरी बॉडी के मानिंद हैं। अगर बॉडी की एक उंगली में भी दर्द होता है पूरा बदन परेशान हो जाता है, पूरे बदन को डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, पांव में जरा सी तकलीफ हो गई, आंख में जरा सी तकलीफ हो गई, दांत में रात में जरा सा दर्द खड़ा हो गया, पूरा बदन बेचैन हो जाता है। तो इसी मिसाल से नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हमें यह समझाया कि दुनिया के जिस कोने में जहां पर भी मुसलमान परेशान हो उस मुसलमान की परेशानी को दूसरे मुल्क के मुसलमान के परेशान पर मुसलमानों को महसूस करना चाहिए, उस दर्द को महसूस करना चाहिए। और आज
हम मुसलमान अपनी बेहिसी का अंदाजा लगा रहे। ये कौम यहूद मुसलमानों की सख्त तरीन दुश्मन, ये अल्लाह का ऐलान है। दुनिया में अगर मुसलमानों की एक नंबर की अगर कोई दुश्मन कौम है तो वो कौम यहूद है। कुरान मजीद के छठे पारे के आखिरी समय पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, लतजिदन्ना अशद्दन्नास अदावतन लिल्लदीना आमनुल यहूद, ईमान वालों से सबसे ज्यादा कट्टर दुश्मनी करने वाली अगर दुनिया की कोई कौम है तो वो कौम यहूद है। और ये कौम यहूद मुसलमानों की दुश्मन आज ही से नहीं है, बल्कि इनकी ये दुश्मनी बहुत पुरानी है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसद करने वाली ये कौम है। ये हसद की शुरुआत इस वजह से हुई कि ये कौम तो ऐसी है कि नबियों की कातिल, नबियों का कत्ल और मर्डर करने वाली कौम है। 70 नबियों को इन्होंने एक एक दिन में कत्ल किया है। जब नबियों को कत्ल कर सकते हैं तो आम इंसान और मुसलमानों के बस की क्या बात है। दुनिया को क्या सांप सूंघ गया कि लोग इस्लाम को कहते हैं, मुसलमान को कहते हैं कि ये आतंकवाद है, नजर नहीं आता है। आतंकवाद की डेफिनेशन ये लोग भूल गए कि मासूम गलियों पर, मासूम बच्चों पर। जरा हम तसव्वुर करें, जरा हम सोचें, थोड़ी देर किसी मुसीबत जदा की जगह अपने आप को रख कर देखें और तसव्वुर करें कि उन पर क्या बीत रही होगी, उन पर क्या बरस रहा होगा। लेकिन वो सब क्यों कर रहे हैं, ये कुर्बानियां वो क्यों पेश कर रहे हैं, इन कुर्बानियों के नतीजे में उनको क्या मिलने वाला है। पैसा मिलने वाला है, माल मिलने वाला है, कुर्सी मिलने वाली है, हुकूमत मिलने वाली है, नहीं। इनका एक मंशा है, सिर्फ एक मंशा है कि हमारा क़िबले अव्वल बैतुल मुकद्दस इन जालिमों, गासिबों, लुटेरों और अंग्रेजों की नापाक औलाद के कब्जे से, नापाक कब्जे से निकलकर सही जगह पर आ जाए। आज भी इस जुल्म की जबरदस्त दास्तान के बावजूद अकल के अंधे, दिल के अंधे एक बड़ी जमात आज भी कह रही है कि यही लोग आतंकवाद, इन्होंने आतंक शुरू किया। हिंदुस्तान की तारीख की रोशनी में ऐसे लोगों से हम एक सवाल करना चाहते हैं। हमारा ये भारत देश आजाद हुआ 1947 में, उससे पहले इस मुल्क को अंग्रेजों से आजाद कराने के लिए हमारे उलमा ने कुर्बानियां दी हैं। दिल्ली की चांदनी चौक से लेकर दिल्ली के खैबर तक कोई दरख्त ऐसा नहीं था जिस पर उलमा की गर्दनें अंग्रेजों ने लटकाई। हमारे उलमा का खून शामिल और उसके साथ साथ दुनिया के दूसरी कौमों का, हमारे दूसरे बिरादराने वतन के बलिदान भी शामिल है, हम उसको झुठलाएंगे नहीं। सब कौमों ने मिलकर इस देश को आजाद किया, लेकिन उसके लिए एक तवील जंग लड़नी पड़ी, एक मुजाहदा, एक मेहनत करनी पड़ी। तो अगर उस दौर में 1947 से पहले हमारे देश के नागरिक, चाहे मुसलमान हो चाहे किसी भी धर्म के हो, जब उन्होंने हमारे देश भारत पर कब्जा किया तो उनको भगाने के लिए क्या हमने उनको सलाम अलैकुम करके भेज दिया था? नहीं, लड़ना पड़ा था, मुजाहदे और कुर्बानियां और जानों के नजराने पेश करने पड़े थे। तो उस वक्त अपने भारत देश को आजाद कराने के लिए जो बलिदान दिया गया, क्या आप उसको आतंकवाद बोलेंगे? नहीं भाई, हमने अपने देश को आजाद करने के लिए बलिदान दिया, ये थोड़ी आतंकवाद है। तो जब ये आतंकवाद नहीं है तो आज का फलस्तीनी मुसलमान अपने देश को यहूद जालिम कौम से आजाद कराने के लिए जंग कर रहा है, कुर्बानियां पेश कर रहा है, तो फिर वो आतंकवाद क्यों है? सिक्के के लिए दो रुख अलग अलग क्यों है? ये बलिदान है, ये कुर्बानी है, इसके नतीजे में आप बोलते हैं भारत देश आजाद हुआ है, और इसको आप कह रहे हैं ये आतंकवाद है। अपने देश को आजाद कराने के लिए कुर्बानी देना, जानों के नजराने पेश करना, क्या ये आतंकवाद? जरूरत है इस बात
कि हम अपने ईमानी रिश्ते को समझें, बैतुल मुकद्दस के तकद्दस को समझें। और कौम यहूद दुनिया की सबसे मक्कार कौम है। कुरान मजीद की जो आयत पढ़ी, अल्लाह ताला ने उसमें फरमाया, ऐ ईमान वालों, यहूद और नसारा को अपना दोस्त मत बनाना, ये सब एक तस्बीह के दाने हैं। बाज़ू मौलिया होगा, इसका तर्जमा ये है, ये सब एक तस्बीह के दाने हैं। बाज़ू मौलिया होगा, ये सब आपस में मिली भगत है। अल-कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, ये सब एक प्लेटफॉर्म पर जमा है इस्लाम दुश्मनी में। और आप बताएं, वो कौन सी औरत थी जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने में जहर मिला लिया? वो कौन थी? वो यहूद औरत, एक यहूदी औरत थी जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने में जहर मिला लिया। एक सहाबी ने तो खा भी लिया और निगल भी लिया, चंद दिनों में उस जहर के असर से वो शहीद हो गए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस लुक्मे को लिया और मुंह में रखा, वो लुक्मा बोल पड़ा, ला ताकुलनी या रसूल अल्लाह फइन्नी मस्मूम, ऐ अल्लाह के रसूल मुझे मत खाओ, मेरे अंदर जहर है। वो लुक्मा बोल पड़ा। वो यहूदी औरत ने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लुक्मा निकाल कर अलग कर दिया, वो परेशान हो गई कि मैंने जहर पिलाया, किसी को नहीं पता था, इनको किसने बता दिया? तो आप अलैहि सलाम ने बताया, इस लुक्मे ने मुझे बता दिया कि मेरे अंदर ये मिलाया हुआ, ये मेरे सरकार की शान। ला ताकुलनी, लुक्मा बोला, मुझे मत खाइए, मेरे अंदर जहर मिला, ये जहर किसने मिलाया? एक यहूदी औरत ने मिलाया था। दुनिया की सबसे बड़ी हसद करने वाली अगर कोई कौम है, वो कौम यहूदी है, नबियों की कातिल कौम। और पिछले 75 साल से और उससे पहले से एक लंबी मुद्दत से ये लोग हमारे फलस्तीनी मुसलमान भाइयों पर जुल्म की इंतहा कर रहे हैं। ऐसे मौके पर हमें करना क्या चाहिए? तबसरे, कमेंट, एक दूसरे से खाली बातचीत, न्यूज देखते रहना, वीडियो भेजते रहना, ये काफी नहीं है। करने का सिर्फ इतना काम नहीं, करने के अहम कामों में सबसे अहम काम यही है कि हम उनके लिए दुआ का इंतजाम करें। एक बात हमारी तबीयतों में यह है कि पिछले ये वाकया फलस्तीनियों पर जुल्म का ये कि ये जो जंग है ये तकरीबन पिछले 3 हफ्तों से या एक लंबी मुद्दत से चल रही है। बाज मरतबा या तो हमारी बेहिसी है कि हमें कुछ परवाह नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, और बाज मरतबा ये होता है कि एक चीज कंटिन्यू चल रही है तो फिर हम भी ठंडे पड़ जाते हैं, वो तो कब से चल रहा है, छोड़ो ना, चल ही रहा है ना। नहीं, जिनकी जाने जा रहे हैं, जिनके मासूम बच्चे जा रहे हैं, जरा उस दर्द को हम महसूस करें कि वो हमारे ईमानी भाई हैं, वो मासूम बच्चे हैं, वो हमारे क़िबले अव्वल की हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं। और हमें कोई परवाह नहीं, कोई दुआ का इंतजाम नहीं। बड़ी बड़ी रातें आ गई, 8 बजे ईशा हो गई, पूरी पूरी रात हम सोते रह जाएं, रात में देर से सोते रहे और न फजर को उठे, न तहज्जुद को उठे, न अल्लाह से मांगे, वो जानों का नजराना पेश कर रहे हैं और हमारे पास उनके लिए मांगने का भी टाइम नहीं। हम अल्लाह को क्या मुंह दिखाएं, अल्लाह को क्या जवाब दें? एक मासूम कली, एक मासूम बच्ची फलस्तीन की, जब उसकी जान जा रही थी, जब वो अपनी जान अपने रब को सिपुर्द कर रही थी, उसने अपनी जिंदगी का आखिरी जुमला क्या बोला? जरा उस बच्ची का जुमला दिल पर लिखिए, दर्द दिल महसूस कीजिए, दिल की सख्ती को खत्म कीजिए। उस बच्ची ने क्या बोला था आखिरी जुमला? बच्ची आखिरी जुमला ये बोल रही है, ऊपर जाकर मैं अल्लाह को सब बता दूंगा, ऊपर जाकर मैं अल्लाह को सब बता दूंगा। जरा सोचिए वो अल्लाह को क्या बताएगी? हमारे इन नौजवानों के बारे में ये जरूर बताएगी कि एक तरफ हम मासूम कलियों को मसला जा रहा था और हिंदुस्तान का मुसलमान, हमारे नौजवान क्रिकेट वर्ल्ड कप में मशहूर थे। ये बच्चियां जाकर बोलेगी अल्लाह, शिकायत करेगी कि इनके पास हमारे लिए हाथ उठाकर मांगने का वक्त नहीं था, इनके दिल में दिल नहीं था, पत्थर की सिर सिर जरूरत है, जरा अल्लाह से मांगे, अल्लाह के सामने रोए, या अल्लाह मासूम बच्चों का क्या कसूर है,
या अल्लाह हमारे मोबाइल की स्क्रीनों पर जब ये दर्दनाक कर्बनाक इनके वीडियोज आते हैं, कह रहे अल्लाह हम तो बहुत सख्त दीन हैं, बड़े कठोर दीन हैं, बड़े अल्लाह हमारे दिल की सख्ती का क्या कहना, लेकिन कह रहे अल्लाह इस दिल की सख्ती के बावजूद हम ये मनाजिर ये मंजर देख नहीं सकते। आप तो अरहमुर राहिमीन हैं, आप तो अकरमुल अकरमीन हैं, आप तो अजवदुल अजवदीन हैं, मेरे अल्लाह करम कर दीजिए, रहम कर दीजिए। बातिल ताना दे रहा है मेरे अल्लाह कि मुसलमानों का खुदा कहां चला गया, मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी। मेरे प्यारे अल्लाह आप ही ने तो ऐलान किया था अला इन्न नसरुल्लाहि करीम, अल्लाह की मदद अनकरीब आने वाली है, अल्लाह अपनी मदद उतार दीजिए, इन बातिल तामतों के गुरूर का नक्शा खत्म कर दीजिए। आपने फिरौन जैसे फिरौन को भी मजा चखाया है, आज के ये फिरौन आज के ये नमरूद दंदनाते फिर रहे हैं, अपनी ताकत अपने माल के नशे में गुरूर और बदमस्त हो रहे हैं। या अल्लाह हम ईमान वालों का ईमान है, आप अहकमुल हाकिमीन है, आपकी कुदरत के मुकाबले में दुनिया की किसी की कोई कुदरत नहीं, किसी की कोई ताकत नहीं। या अल्लाह आप अपनी ताकत बता दीजिए, अगरचे हम बहुत गुनहगार हैं, यह हम मुसलमानों के गुनाहों की नहुसत है, लेकिन मेरे प्यारे अल्लाह उन मासूम कलियों की लाज रख लीजिए, उन मासूम बच्चों की लाज रख लीजिए जिन पर अभी नमाज भी फर्ज नहीं हुई, जो अभी बालिग भी नहीं हुए। या अल्लाह उन मासूमों का वास्ता देते हैं, आप फलस्तीन के मुसलमानों पर रहम कर दीजिए, और ये मलहून इसराइल और यहूद इनके जो हथियार हैं, या अल्लाह हम जानते हैं इनके पास बहुत हथियार हैं, जाहिरी नक्शे की बड़ी ताकतें हैं, लेकिन या अल्लाह हमने सुना है दुआ सिराहुल मुमिन, दुआ मोमिन का हथियार है। या अल्लाह ये दुआ का हथियार हम हमारे उन मुसलमान भाइयों के लिए इस दुआ के नतीजे में दुआ की शक्ल में भेज रहे हैं, या अल्लाह हमारे उन भाइयों की मदद फरमा दीजिए। उनको ताकत का नशा है, माल का नशा है, असबाब का नशा है, प्यारे अल्लाह उनके हथियारों को उन्हीं पर चला दीजिए, उनके बमों को उन्हीं की बस्ती में फोड़ दीजिए और तबाह बर्बाद फरमा दीजिए, तहस नहस फरमा दीजिए, सफेद हस्ती से उनके वजूद को मिटा दीजिए। अल्लाह के सामने आंसू बहाने की जरूरत है, अल्लाह के सामने रात में पड़ जाए भीख मांग लीजिए, या अल्लाह उम्मत पर रहम फरमा दीजिए। या अल्लाह ये दास्तान बड़ी तवील होती जा रही है, मासूम कलियों के मंजर हम देख नहीं सकते, उनके बदनों के चीखड़े उड़ रहे हैं, या अल्लाह इन मनाजिर पर हमें रहम आ रहा है। या अल्लाह आपके रहम का करम का इंतजार है, मुसलमानों की मदद फरमा दीजिए, इस दर्द को मेरे अजीजों पैदा करने की जरूरत है, रातों को मांगने की जरूरत है। उसी के साथ साथ उसके साथ एक और करने का काम वो ये है कि इसराइली प्रोडक्ट्स उसकी मसनूआत का बायकॉट करना है, उसका मुकाता करना है। उसकी पूरी लिस्ट आपको सोशल मीडिया पर मिल सकती है, व्हाट्सएप पर भी बहुत सारे ग्रुपों में चल रही है, ये हमारा ईमानी तकाजा है। हम वहां जाकर तो उनकी मदद नहीं कर सकते, मोटे मोटे इस कमजोर हालत में ये मोटे मोटे दो काम तो हम जरूर कर सकते हैं कि दुआ करें और उनके प्रोडक्ट्स का बायकॉट करें। उसकी लिस्ट मौजूद है, लेकिन मेरे नौजवान का तो पिज्जा ही हजम नहीं होता है पेप्सी के बगैर और सेवन अप के बगैर। ये पेप्सी और सेवन अप किसने बने, ये उन्हीं की मसनूआत है। जरा सोचें, मैं 10 रुपए और 15 रुपए की पेप्सी पी रहा हूं, ये पैसा मेरे मुसलमान भाई को मारने में और उसके खिलाफ हथियार खरीदने में लगाया जा रहा है, और मैं समझता हूं कि नहीं, ये बहुत अच्छा काम होगा, मेरा खाना हजम हो रहा है। अरे खाना हजम नहीं हो रहा है, एक तो ये मुजिर्रे सेहत भी है। जरा कभी सर्च करें, तहकीक करें, एक पेप्सी की बोतल में कितनी शक्कर डाली जा रही है और उसको काला बनाने के लिए कितनी शक्कर पिघला कर डाली जा रही है और वो हमारे बदन के लिए कितनी हानिकारक है, जरा इसकी तहकीक करें। वो सब बात तो दूर की बात, सबसे बड़ी बात ये कि उस पैसे से हमारे भाइयों पर जुल्म हो रहा है। आप एक एक बात की तहकीक करें, आज से इरादा कर लें
और अल्लाह का करम है, अल्लाह की नियामतें आम है, ऐसा नहीं है कि वही बना रहा है। हर चीज का बदल नियामत बदल और उसका दूसरा ऑप्शन हमारे यहाँ मौजूद है। काफूरा पीलो और क्या क्या है वो सब आप जानते हैं, बहुत सारी चीजें इस तरह की मिल रही है, तहूरा काफूरा पता नहीं क्या क्या मिल रही है। लेकिन ये क्या बात हुई कि पेप्सी के बगैर हमारा पिज्जा बर्गर हलाल ना हो, हजम ना हो। और बाज नौजवान तो ये सोच रखते हैं और बोलते भी हैं कि अरे मौलाना मेरी एक पेप्सी से क्या हो जाएगा, मेरी एक पेप्सी से क्या होगा, मेरे 15 रुपए के नुकसान से क्या होगा। अरे भाई तू वो जुमला भूल गया, कतरा कतरा दरिया शवश, कतरा कतरा दरिया होता है। ऐसे करोड़ों 15 रुपए जमा हो जाएंगे तो करोड़ों रुपए का उसका नुकसान हो जाएगा। ये कौम माल की पुजारी है, माल का डंडा जब इस पर पड़ेगा तो इसकी असर ठिकाने आएगी। मेरा नौजवान ये ना सोचे कि मेरे 15 रुपए से क्या होगा, वो ये सोचे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए अगर नमरूद आग जला रहा है और उस नमरूद की आग को बुझाने के लिए एक चिड़िया अपनी छोटी सी चोंच में एक कतरे का पानी, एक पानी का कतरा लाकर उस आग में डाल रही है, अगर वो ये सोचती कि मेरे इतने कतरे से क्या होगा। लेकिन कतरा कतरा दरिया शवर वो चिड़िया इसलिए ला रही है कि आज उंगली कटा कर नहीं, नाखून कटा कर मैं भी तो शहीदों में अपना नाम लिखा लूं। तो ये मेरे लिए भी यही सोचना है कि जब एक चिड़िया एक कतरा डाल रही है आग को बुझाने के लिए, तो क्या इस यहूद की कौम के माल में आग लगाने के लिए मैं एक पेप्सी की कुर्बान नहीं दे सकता। तहकीक करें, गौर करें। बल्कि हमारे पास उलमा ने, पास ईमान वालों ने तो इस वक्त कसम खा ली है कि अब ये जंग बंद भी हो जाए तो जिंदगी भर के लिए पेप्सी और कोक बंद कर दूंगा, क्या इसके बगैर मर जाऊंगा। हमारे ईमान वाले बाज भाइयों ने इस तरह का आजम कर लिया है। तो मेरे बुजुर्गों ये दो काम जरूर करें। बड़ी बड़ी ठंडी की रातें आ रही है, ये खेलकूद की रातें नहीं है, अल्लाह से मांगने की रातें हैं। अपने फलस्तीनी भाइयों के लिए आप खूब दुआ करें। दुआ का एक हिस्सा अपनी अभी तक बहुत सारी मस्जिदों में फजर में कुनूत नाज़िला नहीं हो रहा, फजर की नमाज में कुनूत नाज़िला का एहतमाम करें, जुमा की नमाज खुतबे में कुनूत नाज़िला का एहतमाम करें, जुमा के बाद जब भी दुआ नमाजों के बाद दुआ का मौका मिल जाए बड़ी जमात में, पता नहीं अल्लाह किसकी आमीन को कबूल फरमाने और हमारे फलस्तीनी भाइयों की मदद हो जाए। इस नीयत और इस जज्बे के साथ दुआ का एहतमाम करें, कुनूत नाज़िला का एहतमाम करें और इनके प्रोडक्ट्स और मसनूआत का मुकम्मल बायकॉट करें, इसी नीयत से कि मैं वहां जाकर तो कुछ मदद नहीं कर सकता हूं, ये तीन मदद मैं अपने उन ईमानी भाइयों की यहां से रहकर कोशिश कर सकता हूं, ताकि कल कयामत में अगर अल्लाह पूछे तो मैं जवाब दे दूं कि अल्लाह मैं वहां जाकर तो मदद नहीं कर सकता था, हम बेबस थे, हम आजीज थे, लेकिन बेहतरीन हथियार, मोमिन का मजबूत तरीन हथियार जो दुआ है, या अल्लाह हमने वो की थी, हमने इस तरह उनकी मदद की थी, तो दुआओं का जरूर एहतमाम करें। आखिरी बात यह अर्ज करती है कि औलिया की आजमत, औलिया से मोहब्बत और उनसे ताल्लुक रखना ये हमारे कुरान और सुन्नत का हिस्सा है, शरीयत का हुक्म। अला इन औलिया अल्लाह, अल्लाह के वली वो लोग हैं जिन पर न कोई खौफ है, न कोई डर है, न माजी और पास्ट का पहले का कोई गम है और न फ्यूचर का कोई डर है, ये अल्लाह वाले लोग हैं। औलिया अल्लाह किसको कहते हैं, अल्लाह का वली कौन होता है? अल्लाह के वली के लिए चार बातें जरूरी हैं, जिसके अंदर ये चार बातें होगी वो अल्लाह का वली। नंबर एक, वो ईमान वाला, ईमान वाला नहीं तो वो वली हो ही नहीं सकता। नंबर एक, वो अल्लाह का वली हो, ईमान वाला हो। नंबर दो, अहले तक्वा हो, मुत्तकी हो, गुनाहों से बचता हो, अहले ईमान में से हो, अहले तक्वा में से हो। और नंबर तीन, मुत्तबे सुन्नत हो, उसकी जिंदगी में सुन्नतों का एहतमाम। फराइज का तो हो ही, जब सुन्नत का है, फराइज का ना हो तो वो वली कैसे हो सकता है।
जिसकी जिंदगी में नमाज ना हो, सुन्नत ना हो, वो वली नहीं हो सकता। तो तीसरी बात, जिसकी जिंदगी में सुन्नतों का एहतमाम। चौथी बात, जिसको देखकर अल्लाह याद आ जाए। ये चार बातें जिसके अंदर हो वो अल्लाह के सच्चे वली हैं। उनसे अजमत, उनकी महब्बत, उनसे दुआ की दरख्वास्त, ये हमारी शरीयत का हुक्म है, हमारे ईमान का हिस्सा है। और अल्लाह वालों की नजर, औलिया अल्लाह की नजर हमारा बेड़ा पार कर देती है। एक हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, अल आइन हक, नजर हक है। बोलते ना उसको नजर लग गई, नजर उतार दो तो नजर लगती है, नजर बरहक है। ये हदीस शरीफ, लेकिन आप गौर फरमाएं हदीस शरीफ के अल्फाज पर, कि यहां ये नहीं कहा गया कि पूरी नजर हक है, सिर्फ नजर हक है। तो जैसे पूरी नजर लगती है तो बोलते नजर लग गई तो बीमार हो गया तो नजर उतारो, लेकिन हदीस शरीफ का लफ्ज और इसका उमूम ये बता रहा है कि जैसे पूरी नजर लगती है अच्छी नजर भी लगती है, बुरी नजर वालों की बुरी नजर लगती है तो इंसान बीमार पड़ जाता है। हदीस शरीफ में है ना बुरी नजर बद के बारे में, कि जब ये लगती है तो इंसान को कब्र में और ऊंट को हांडी में उतार देती है। ये नजर बरहक है, लेकिन जैसे बुरी नजर लगती है अल्लाह के वलियों की अच्छी नजर भी लगती है। हमारी एक कमजोरी ये है कि हम किसी को वली उस वक्त मानते हैं जबकि उनका इंतकाल हो जाए तो बोलते हैं वली है, जिंदा को हम वली नहीं बोलते। ये चार बातें जिसमें वो वली, इसकी मैं दलील बोलता हूं। हमारे मुआशरे में जुमला बोला जाता है, अगर कोई बहुत नेक आदमी किसी को नजर आ गए, यानी इतने नेक कि उसको जिब्राइल अलैहिस्सलाम लग रहे, तब जाकर वो ये बोलता है आपको मालूम है आज तो मैंने एक जिंदा वली देखा। क्या बोलता है? आज तो मैंने आज जिंदा वली देखा, यानी वो ये बोलना चाह रहा है कि मेरा अकीदा ये है कि वली तो वही होगा जो जा चुका, तो ही वो वली बनेगा, ऐसा नहीं जिंदा वली नहीं होगी। तो कहने का खुलासा ये है कि ये अल्लाह वाले जितने भी हैं ये अल्लाह के वली है। जरूरत इस बात की है कि हमें उनकी अच्छी नजर लग जाए तो मेरा बेड़ा पार हो जाए, दुनिया भी कामयाब हो जाए और आखिरत भी कामयाब हो जाए। अच्छी नजर लगने का एक वाक्या सुनाकर अपनी बात मुकम्मल करूंगा। एक शाही गुजरे हैं, जिगर मुरादाबादी एक शाही है। एक मरतबा अजमेर शरीफ में नातिया मुशायरा हुआ, तो उस नातिया मुशायरे में कौन कौन से शाही को बुलाना है, मैनेजमेंट कमेटी का मशवरा हुआ। तो ये जो जिगर साहब थे ये शराबी थे, शराब पीते थे, तो इसलिए मैनेजमेंट कमेटी में इख्तिलाफ हो गया कि भाई जिगर साहब को मुशायरे में बुलावे के नहीं बुलावे। तो बाज लोगों ने कहा नहीं वो शराबी है, वो ना पढ़ने कैसे आ सकते हैं, और बाज ने कहा कि नहीं जिस मुशायरे में जिगर ना हो उस मुशायरे का जिगर ही निकल गया तो मुशायरा क्या होगा, नहीं वो तो रईसुल मुतवज्जिनी है, उनको तो बुलाना पड़ेगा। खैर बहुत इख्तिलाफ हुआ, फाइनली डिसीजन ये हुआ कि जिगर साहब को मुशायरे में बुलाएंगे और एक दिन पहले बुलाकर छुपा देंगे, और जब उनका वक्त आएगा नाज शरीफ पेश करने का जब ही उनको बुलाएंगे। तो सब शाही आकर नाज शरीफ पढ़कर गए। अब दाई से ऐलान हुआ कि दिल थाम कर बैठो, अब हमारे सामने जिगर मुरादाबादी आ गए। मजमे में एक शोर हो गया कि ये शराबी को बुलाए, इसको बुलाए, बहुत धमाल। जिगर साहब स्टेज पर आए और कहा सबसे पहले मेरी एक बात सुन कि तुमको मुझ शराबी से नफरत है या जो कलाम मैंने सरकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कहा उससे आपको तकलीफ है? अगर तकलीफ मेरी जात से है, उस कलाम से नहीं है, तो मेरा वो कलाम सुन।
बड़ी मेहनत से उन्होंने लिखा था, लिखा है वाकये में कि जब वो नाज शरीफ लिखने बैठते तो वो गजल के आदमी थे, गजल वाले आदमी थे, तो फौरन गजल लिखना, नाज लिखने बैठे गजल लिख देते। बहुत मेहनत के बाद एक मिसरा बना, फिर आमद शुरू हुई अल्लाह की तरफ से, फैजान हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी नाज शरीफ बन गई। नेट पर वो नाज आप सुन सकते हैं, थोड़ी गाढ़ी उर्दू वाली नाज है, उसके अल्फाज बड़े प्यारे और बहुत जबरदस्त दर्द दिल वाली नाज शरीफ है, वो जिगर साहब ने पेश फरमाई और इस दर्द की कैफियत के साथ वो नाज पढ़ी कि खुद भी रोए और पूरे मजमे को नाज शरीफ पढ़कर रुला दिया। जो मना कर रहे थे कि इसका नहीं सुनना है, वो रोने पर मजबूर हो। खैर, दिल की दुनिया पर असर होना शुरू हुआ, अल्लाह वालों की नजर इस पर ने यह बात सुना। अब ये जिगर साहब के दोस्त थे, वो भी बड़े अच्छे शायर हैं, अल्लाह के वली और नेक आदमी थे, ख्वाजा अजीजुल हसन मजजूब रहमतुल्लाह अलैह। तो वो पहले बड़े प्रोफेशनल शर्ट पैंट वाले, टाई वाले और इस तरह टिप टॉप वाले थे। अब जिगर साहब ने इस मुशायरे के बाद अपने उन दोस्तों को देखा तो कुर्ता पैजामा दाढ़ी टोपी सब सुन्नत लिबास। तो जिगर साहब ने उनको यही जुमला कहा, हमारे शेख हजरत पीर ज़ुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी दामत बरकातहू अलिया ने यह वाकया सुनाया था, इस आजीज ने अपने सगे कानों से यह वाकया सुना था। तो हजरत ने यह फरमाया कि जिगर साहब ने ख्वाजा साहब से कहा, मिस्टर आपकी टर कहां गई, मिस्टर आपकी टर कहां गई, ये क्या हालत बना ली, ये हालत कैसे हो गई। तो ख्वाजा साहब ने फरमाए, अल्लाह के वली है, मैं उनकी सोहबत में जाता हूं, वहां से मुझे ये फैज मिला है। तो कहा वो कौन वली है, कहा थाना भवन में हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह, मैं वहां जाता हूं, वहां से मुझे ये बरकत मिली। तो इन्होंने कहा कि क्या मैं भी वहां चल सकता हूं, लेकिन वहां चलने की मेरी एक शर्त है, वो शर्त पूरी करोगे तो मैं चलूंगा। मेरी शर्त है कि मुझे पीने की आदत है, मैं वहां भी पीऊंगा। अब जिसको बीड़ी सिगरेट की आदत है वो कहीं छोड़ सकता है, वो हरम में भी नहीं छोड़ता। हमारा एक साथी था हरम में, वहां लोग माल जाने से बहुत डरते थे, दम लग जाएगा दम लग जाएगा, इससे मौलाना को मसला भी बहुत पूछते थे, दम लगेगा तो पैसा जाएगा, कहीं अपना दम ना निकल जाए, इससे मसला बहुत पूछते थे। तो एक जोड़ा क्या हुआ था हज में, तो उनकी वाइफ या बहन कोई थे, वो इस बंदे के पास आए और कहा, आज ही मेरे शौहर कभी भी आपको मिलने वाले ना, मेरे भाई जो भी थे वो आपको मिलने वाले, वो एक मसला पूछने वाले हैं, मैं अभी से आपको बता देता हूँ। वो पूछेंगे कि बीड़ी पीना एहराम की हालत में जायज है कि नहीं। तो मौलाना मेरे को भी मसला मालूम है कि सही है, पी सकते हैं, कोई दम वम नहीं, लेकिन आप उनको बोलना कि नहीं पी सकते वरना दम लगेगा, मेरे भाई को पैसे का बहुत डर, तो उसको बोल देना नहीं पी सकते, थोड़ा झूठ बोल देना। तो ऐसा ही हुआ, फिर उनको बता दिया कि नहीं एहतियात करो तो अच्छा है, झूठ बोलना भी मुश्किल था, एहतियात करो तो अच्छा होता, गड़बड़ हो जाए, गड़बड़ तो कुछ भी हो सकती है। तो बहरहाल वो खेमे में तो सांप नहीं थे, 5 दिन 7 दिन 1.5-2 हफ्ता रोजाना रात में बेचैन परेशान, क्या करें इधर से उधर जा रहे, लेकिन डर ये था कि दम लगे। फिर अल्हम्दुलिल्लाह 2 हफ्ते तक वो रुके रहे, फिर उसके बाद कोई तीसरे मुफ्ती साहब से खबर लेकर आए और उनको जवाब मिला, फिर उन्होंने अपना रोजा खोला। तो बहरहाल तो पिया हुआ आदमी आदि जो होता है किसी चीज का, उसके में बड़ा मुश्किल मामला रहता है, अल्लाह का फजल वही हटा सकता। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा कि मैं वहां भी पीऊंगा तो चलो चलो। अब ख्वाजा साहब ने हजरत से कहा कि एक शख्स आना चाहते हैं, वो ये शर्त लगा है कि मैं पीऊंगा। तो हजरत ने फरमाया कि जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान एक काफिर हो सकता है, तो मेरा मेहमान शराबी क्यों नहीं हो सकता है, जरूर नहीं, बस मसला ये है कि खानकाह पब्लिक प्लेस है, वो वहां नहीं पिएंगे, वो मेरे घर के मेहमान रहेंगे, मेरे घर में पिएंगे। अल्लाह वालों की शान देखिए,
उनकी फिरासत देख के फरमाया वो मेरे घर के मेहमान। अब जिगर साहब आए हजरत से नजरें चार, जैसे ही नजर चार हुई अल आइन हक नजर हक, जैसे ही नजरें चार बोल के तो क्या आयते नहीं होगा, जैसे ही नजरें चार हुई दिल की दुनिया बदल गई। वक्त आ गया था अलम यअनी लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, अल्लाह ताला इस आयत में झिझोड़ते हैं कि क्या मेरे बंदे अभी भी वो वक्त नहीं आया कि तेरा दिल अल्लाह की याद से डर जाए, अभी भी वक्त नहीं आया, अभी भी तू गफलत में गुजार रहा। बहरहाल वो वक्त आया था, सारो कतार जिगर साहब रोने लगे, हजरत हानवी से फरमाने लगे हजरत मेरे लिए चार दुआ करो, रोते रोते बोलने लगे हजरत मेरे लिए चार दुआ कर दो। नंबर एक, मेरे चेहरे पर सुन्नत आ जाए, मेरे चेहरे पर दाढ़ी आ जाए। नंबर दो, हजरत ये जो पीने की आदत है अल्लाह इससे मुझे नजात अता फरमा दे, ये आदत छूट जाए। नंबर तीन, हजरत दुआ कर दो अल्लाह मुझे मक्का मदीना हज और उमरा की ज़ियारत नसीब फरमा दे। और चौथी दुआ ये फरमाई, हजरत ये दुआ फरमा दो अल्लाह मेरी मगफिरत फरमा दे, अल्लाह मुझे माफ फरमा दे। लिखने वालों ने लिखा है तीन दुआ की कबूलियत जिगर साहब की जिंदगी में हमने देखी है, मगफिरत का मामला अल्लाह जानता है। तो आप अंदाजा लगाएं अल्लाह वालों की औलिया की जब नजर पड़ जाती है तो फिर बेड़ा पार हो जाता है, अल्लाह दिल की दुनिया बदल देते हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें भी अपने किसी सच्चे वली की नजर लगा दे और हमारे दिल की दुनिया भी आबाद हो जाए, हम भी सच्चे और अच्छे और एक और नेक बन जाए। इन्हीं बातों पर इस बात को मुकम्मल करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। फलस्तीन के अपने मजलूम मुसलमान भाइयों का रब करीम हम सबको सच्चा दर्द नसीब फरमाए। मांगने वाला बना, अल्लाह से मांगने अल्लाह से वादे करने की आदत डालो, अपनी अय्याशियों को अपनी फजूल खर्चियों को अपनी मस्तियों को छोड़ो, जरा सा आगे पीछे कर लो। लोग तो इस हाल में भी दावतें कर, जरा सा भी दर्द दिल नहीं कि उधर लाशों की लाशें मासूम बच्चों की लाशें देख नहीं पा रहे और इधर दावतें उड़ा रहे हैं, फंक्शन कर रहे हैं, बेहयाई कर रहे हैं, अल्लाह को हम क्या मुंह दिखाएं। लिहाजा इस दर्द को इस कैफियत को पैदा करने की जरूरत है। बैतुल मुकद्दस से हमारा ईमानी रिश्ता है, यहीं से हमने अपनी बात को शुरू किया था, उस ईमानी रिश्ते के नाते कि वो भाई हमारे अगले अवल की हिफाजत के लिए अपनी जानें पेश कर रहे हैं, मैं कम से कम उनके लिए दुआ तो कर सकता हूँ। इसी जज्बे के साथ दुआ करें और दुआ की खूब कोशिश करें, खूब एहतमाम करें। अल्लाह ताला कहने वाले को भी अमल की तौफीक नसीब फरमाए, हम सबको तौफीक अमल से नवाजे। आमीन या रब्बल आलमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।